चलिए साथियों, आप सभी को नमस्कार पुनः एक वीडियो में। जैसे कि साथियों सामने देख देख रहे हैं आप सभी लोग, एक बहुत ही शानदार कंपनी मतलब फोर स्क्वायर कंपनी का बहुत ही शानदार रिजल्ट मिला है प्रोडक्ट का। तो आइए हमारे सर से मैं मिलवाना चाहता हूँ। उनके बच्चों को बहुत ही ज़्यादा तकलीफ़ था, सर्दी जुकाम खांसी और कफ सीने में जमा हुआ था। आज बहुत ही अच्छा रिलीफ मिल रहा है उनको। अभी सिर्फ उन्होंने 10 दिन से दवा ले रहे हैं अपना। तो कैसा रिजल्ट है आइए सर से हम जानते हैं। तो क्या नाम हुआ सर आपका? रंजीत कुमार प्रसाद। क्या दिक्कत था बच्चे को? खांसी हो रहा था। ओके, खांसी था और क्या तकलीफ था इनको साथ खांसी के साथ खांसी उसी हफ्ता उफ्ता था सर। ओके, कितने दिनों से था सर? 5-6 महीना से हो ही रहा था, 5-6-7 महीने से। तो अभी कैसा रिजल्ट है इनको? अभी तो ठीक है। क्या अभी दवा कितने दिन से ले रहे हैं? 10 दिन से ले रहे थे। तो साथियों आप देख सकते हैं 10 दिन से सिर्फ ज्ञान वेदा फोर्सकर का दवा ले रहे थे। क्या क्या ले रहे थे सर दवा में? दिखा सकते, दिखाइए। सबसे पहले देख सकते हैं गिलो पपाया वीट ग्रास जूस ले रहे हैं ज्ञान वेदा का। इसके साथ साथ तुलसी ले रहे हैं, पंच तुलसी। और उसके साथ सी वक्थन है, आप देख सकते हैं बच्चे के हाथ में है। और उसके साथ साथ लिवोराइज ले रहे थे। तो साथियों बहुत ही शानदार ज़बरदस्त रिजल्ट मिला। और बगल में सर प्रदीप जी हैं जिन्होंने इनसे इनके थ्रू दिलवाया है। और साथ साथ कफ सिरप भी उनको दे रहे हैं। एक बहुत ही शानदार रिजल्ट फोरस्क्वायर कंपनी के द्वारा मिला है। तो मैं तहे दिल से धन्यवाद देना चाहता हूँ। और सर अभी कंटिन्यूअस 6 महीने लगातार ये दवा को लेने वाले हैं। तो विश यू ऑल द बेस्ट, थैंक यू सर।